हेलो, देसी आयुर्वेदा में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं पाँव की फटी एड़ियों के लिए एक मलहम, जो कि हम घर पर ही सस्ता बना सकते हैं और वो बहुत ही अच्छा होता है। आप बाहर मार्केट से लाओगे तो भी इतना अच्छा नहीं मिलेगा जितना आपको घर पे मिल जाएगा, और इसका रिजल्ट एकदम बढ़िया है क्योंकि मैं खुद ही इसको 5-6 साल से इस्तेमाल कर रही हूँ। तो चलो देखते हैं आज कैसे बनाते हैं घर पे मलहम। हम इंग्रेडिएंट देख लेते हैं, इसमें कौन कौन सी चीज़ें डलेगी ये देख लो। सबसे पहले ये है कैस्टर ऑयल, हमने इतना सा ही लिया है, ये वाला। आप कोई सा भी कैस्टर ऑयल ले सकती है, जिसे गुजराती में दिवेल कहा जाता है। और ये है हल्दी, थोड़ी सी है। और ये है कैंडल, जो हमारे बर्थडे के केक में ऐसे ही आती है और ऐसे ही पड़ी रहती है वेस्ट। और ये है कपूर की गोलियाँ, जो कपूर की गोलियाँ हैं वो हमारे जल्दी रिकवरी करेगी हमारी फटी एड़ियों को। तो हम गैस जलाते हैं और अब इसे रख देते हैं। और अब ये थोड़ा सा जैसे गर्म होगा वैसे ही तुरंत हम इसमें कैंडल डालेंगे, और कैंडल डालने के बाद इसे अच्छी तरह से हिलाएंगे। और जैसे ही कैंडल सारी पिघल जाती है तो उसके अंदर की जो धागे हैं वो निकाल लेंगे, और फिर उसको थोड़ा सा हिलाकर ठंडा होने देंगे। और उसके अंदर फिर हल्दी और हमारी जो ये कपूर की गोलियां है वो डाल के अच्छे से उसको मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद ऐसी छोटी सी कोई भी आपके पास डिबिया हो उसमें आप भर के रख लीजिए। तो चलो, हमारे तेल गर्म हो गया है, हम इसमें कैंडल डाल के देख लेते हैं। आप उसे किसी भी चम्मच या उसकी सहायता से हिला सकते हैं, ये तुरंत ही पिघल जाएगी। ये देखिए, तुरंत पिघल गई और ये निकल भी गई। आप इसे निकाल कर साइड कर लीजिए। अब इसे आप बंद कर दीजिए गैस, और इसके अंदर थोड़ा सा हल्दी डाल दीजिए, जो कि सिर्फ कलर के लिए है और एंटीबायोटिक भी है इसलिए। अब इसे हिला लीजिए। अब इसे हिलाते रहिए। ये देखिए, अब मैंने इसमें हल्दी डाल दी है और ये थोड़ा ठंडा हुआ है, अभी ज़्यादा ठंडा नहीं हुआ। अब इसमें हम ये कपूर की गोलियां हैं उसे ऐसे मसल मसल के डालेंगे ताकि उसका फाइन पाउडर तुरंत हो जाए। ये देखिए, इसमें 4 या 5 आप डाल सकते हैं आपके हिसाब से। आपको उसकी खुशबू ज़्यादा अच्छी लगती है तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं, और 3-4 डालेंगे तो भी हो जाएगा। ये देखिए, धीरे धीरे अब गाढ़ा होने लगा है। ये थोड़ी देर रहेगा, आधा घंटा 1 घंटा, तो अपने आप क्रीम के फॉर्म में आ जाएगा। फिर आप इसको डब्बी में भर लीजिएगा। अभी थोड़ा गर्म है, जैसे जैसे ठंडा होगा वैसे वैसे क्रीम जैसा हो जाएगा। ये देखिए, ये अब अच्छे से गाढ़ा होने लगा। ये देखिए स्टिक पे कैसे चिपक गया है, वैसा क्रीमी हो जाएगा। अब इसे हम डब्बी में निकाल लेंगे। यह जैसे जमेगा वैसे देखो, ऐसा ये थिक हो गया ना, यहाँ कटोरे में कैसे नीचे जम गया है।